अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सब्सक्राइब कीजिए बंगाली जादू मुश्किल आसान चैनल को, हिट कीजिए बेल आइकन को ताकि हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मेरी वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। इंशाअल्लाह मज़ीद उससे और अच्छी वीडियो आप लोगों को शेयर करूँगी। उस अमल से आप फ़ायदा उठाए, दूसरी को भी फ़ायदा पहुँचाए। हमको दुआ से याद रखें। अभी वीडियो और अमल की तरकीब आप सुन लीजिए। प्यारे नाजरीन, दोस्तों, भाई और बहनों, मैं अभी एक अमल सुफली शैतानी अमल में आप लोगों को शेयर करने जा रहा हूँ। ये मोहब्बत के लिए ये अमल बहुत नाइस और बहुत ज़बरदस्त ये अमल है। जो भाई ये अमल करना चाहे तो भी मैं जैसा तरीका बता दूंगी इसी तरह आप करो, इंशाअल्लाह ज़रूर ये अमल की कामयाबी मिलेगा। ये अमल बहुत ख़ास और बहुत ज़बरदस्त अमल है। सिर्फ़ 102 मरतबा ये अमल पढ़ना है। जो एक तिलिस्मात सामने आएगा आपकी नज़र में, इंशाअल्लाह मैं आगे मैं ये तिलिस्मात शेयर करूँगी। 7 आदद सफ़ेद पेपर ले और हर पेपर पर यह तिलिस्मात लिखे और आपकी मकसूद लिखे और रोज़ाना मगरिब के वक्त एक जलाए और जलाने के टाइम यह अजीमत को 102 मरतबा पढ़े। चिराग वगैरह में जलाना है, मिट्टी का चिराग होना चाहिए और सरसों का तेल में फलीता बनाकर यह चिराग बनाना है। बनाने के बाद ये चिराग अब जलाना है, ठीक है। चिराग में जलाना है और पास बैठकर 102 मरतबा ये वार्ड जो है ना वो इस्तेमाल करना है। यह बात अब याद रखना है, यह अमल जायज़ जगह पर इस्तेमाल करना है, ठीक है। आपकी मतलूबा को रोटी चले गई, वो आपके पास बुलाने के लिए, आपके बीवी को बुलाने के लिए, आपके शोहर को बुलाने के लिए, आपको कोई रिश्तेदार को बुलाने के लिए, मोहब्बत में दीवाना करने के लिए, पागल करने के लिए ये वार्ड और ये मिस्री तिलिस्मात आप इस्तेमाल करो और उनका असर भी आप खुद आँख से देखो। मैं किस तरह अमल आप लोगों को शेयर किया है और कर रहा हो और करूँगी इंशाअल्लाह। तो ये जो वार्ड आप देख रहा हो, इस तिलिस्माती वार्ड में एक बार पढ़कर सुना रहा हो और लिख कर दिया है, आप मिला लीजिए, जैसा गलती ना हो और ना नुकसान हो सकता है, ठीक है। उनके साथ भी ज़िंदा मुआकिलात लगी हुई है, ठीक है। ये जो अजीमत आप देख रहा हो, हातिर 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 अजीब या अजीब व तवक्कलु या कतमार अलऊनी व तसलत अला फलान बिन फलान व तहियजी अल शदीदी हत्ता ला या कुल्ली वला यशरिब वला या यनाम बिहक तहतहूशिन नहतहूशिन आजिजिन माजिजिन मारिन दारिन हर्जी मर्जी कतफ़ी मतीफ़ी। बस यह अजीमत है। फिर आप देख लो, अच्छी तरह मिला लो। लिखा में गलती होएगा तो आप ठीक कर लो, मैं पढ़कर सुना दिया है, आप देख लीजिए। ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूँगी और ना आप लोगों की दिक्कत हो जाएगा, इसलिए मैं शॉर्ट वर्ड से मैं लिखा है और तरीका में बता दिया है, ठीक है। ये जो आप देख रहा हो वार्ड, ये मगरिब के टाइम ये जलाना है और पास बैठकर ये अजीमत आप पढ़ना है 102 बार। बस आपके काम हो जाएगा। मेरी वीडियो शेयर करें, लाइक करें, मेरी वीडियो को आप देखते रहे। इंशाल्लाह मज़ीद और अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। दुनिया का कोई भी अमल इंटरनेट की दुनिया में इसी तरह अमल शेयर नहीं करती, मैं पहली बार शेयर करूँगी, आप लोग भी फ़ायदा उठाए। इंशाअल्लाह मज़ीद और अच्छी वीडियो मैं लेकर आ रहा हूँ, आप लोगों को देखते रहे मेरी वीडियो। हमको दुआ से याद रखें, अल्लाह की इबादत बंदगी करते रहे, 5 टाइम नमाज पढ़ते रहे, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगा। मैं दुआ करूँगी, आप लोग मेरे दुआ से याद रखें। अल्लाह हाफिज़। इंशाअल्लाह ताला अच्छी अमल मैं आप लोगों को शेयर कर रहा हूँ और करूँगी। बस ये तिलिस्मात आगे आएगा, ये तिलिस्मात लिखना है सफ़ेद पेपर पर, किसी भी टाइम आप लिख सकती है और पढ़ने का बहूर वगैरह जलाने का ज़रूर नहीं, सिर्फ अजीमत पढ़ना है। सुकून कमरा में बैठकर और एक सुई दिल के साथ ये अजीमत पढ़ना है, जैसा गलती ना हो, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना है। जैसा हातिर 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 अजीबिया तवक्कलु या कतमारिल्ऊन व तसलित अला फलान इब्न फलान व तहियज अल शदीदी, इसी तरह पढ़ना है, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह आप भी खुश रहो। अल्लाह हाफिज़।